Start. यो जोगिंदर, तारा भाई जोगिंदर, सॉरी यो श्रियंका, तेरी बहन श्रियंका आज इतना चिकन खा जाएगी, आज इतना चिकन खा जाएगी कि सारा सच्ची ना हो कि भवंडर आएगा भवंडर। अरे वाह वाह श्रियंका मैडम, इट्स सो वंडरफुल। नमस्कार, जय जगन्नाथ, हापी डगरा गोटे ब्लॉग को आपको बहुत बहुत स्वागत। आज हूँ संडे और समय गलानी 11:45 आउ झीर मोर मो झीर मोर झील श्रिया मोर जाऊँ गोटे जगह को घर किसी चिकेन फिकेन धरी पार्टी वाटी बन जंगल फंगल भितर आसबू। तो प्लानिंग तो घरे भी तो खाई पारता बट टिके बाहर को जाकि पुणी जाकि खाइबा मजा अलग। तो श्रिया कहला चल बाबा, तो आम जाऊँ कौन गोटे पाखे आम गोटे जंगल वाला जगह अच्छे से बसबू खाइबू आपण अपडेट कर। तो आम आसी पहुँच जाइचु भुवनेश्वर पुरी बाईपास। तो ये जाऊँ कड़े जाऊँ जानू बट जाऊँ गोटे भल जंगल बंगल जगार चिकेन फिकेन खाइबू। घर चिकेन धरिकी आसु, इट्स नॉट लंच स्नैक्स। तो बुला को बुला हो आगे चिकेन फिकेन खिया हम टे बस्ती को मस्ती हो रिटर्न करवा। तो आपण मानक जनाऊँ ब्लॉग रे। तो स्टे ट्यून। तो आम आस पहुँच जाइचु केशुरा भितर, केशुरा गाँ भितर देके आम जाऊँ कुआखाई नई पाखे गोटे जंगल अच्छी से एरिया को। तो स्टे ट्यून। तो बाटर गला बेलू आमर येटा हूँ कोड़कंटा गाँ। तो कोड़कंटा गाँ रु स्प्राइट नवा तापर बाहर श्रिया नहीं आसला स्प्राइट देखा स्प्राइट जो। तो श्रिया आज फुल एंजॉय मोड रे। चलो जीवा चलो। तो आम आसिक पहुँची गलु कुआखाई नदी पठ पाखापाखि। ये जो रोड टी देखते लेफ्ट साइड हूँ कुआखाई, राइट साइड हूँ कोड़कंटा। तो ये रोड रे किसी बाट आगू गला भल भल जगह अच्छी पिकनिक स्पॉट नई पठ पाखे। तो पाखापाखि से जावा आगे टाइम स्पेंड करके आसवा। चलो। तो आम आसी पहुँच जाइचु कुआखाई नदी पठा पाखे। देखो केते बढ़िया व्यू, मस्त पवन, एकदम शांति जगह। श्रियार मोर ये करूँ चिकेन भोजी, चिकेन पार्टी। घर आसी चिकेन पानी पानी सब ये हम पार्टी आमर पड़ज खसीज। ठीक अच्छे। तो जगहटी हूँ आमर जो रोड टी अच्छी रोड टी हूँ से रोड रू आपन को जस्ट टिके भितर आसा पड़ो। जंगल भाया जगहटी आखे हूँ नई पठा। तो मजा लगे आसत भिड़ भाड़ धरी जिंदगी आज मजा नहीं। तो स्टार्ट करो मैडम खोलिए। तो आमर कौन कौन चिकेन इन टिफिन एंड ग्लास उड़ीज ग्लास भर किसी दरकार नहीं। स्प्राइट पानी बोतल तमें धर यहाँ तार भीतर ही थाओ। ठीक अच्छे। खाली चिकेन टी काढ़ आउ पानी बोतल टी काढ़। चलत जनाऊँ कौन करूँ कौन नहीं। स्टे ट्यून। तो कड़ा गला आमर चिकेन एटा मत से टिफिन दे दे दीदी 3-4टा हो कौन कहीं पकाऊ आधे पकई दो। ठीक अच्छे। चिकेन टी साइड कर रख। देखो चिकेन वाह आलू वाला चिकेन कषा एंड माहौल एंड श्रिया मजा आओ।
मैं टिफिन दे दो तू काने तोर हाँ गोटे जिनस तो धर केमती चिकन कषा सुपर जगह जगह केमती बढ़िया बढ़िया पवन मस्त मस्त वाला पवन ना चलो तू श्रिया तार स्टार्ट कर दीजिए चिकन खाइबा आमर ये अच्छी चिकन पानी एंड स्प्राइट तो एमती किसी टाइम पास गोटे संडे रे आज तो संडे थिला तो आमर संडे रे प्राय आम प्लानिंग करूँ बाहर को जावाई बट जेहेतु आज घरे तो ये पाखक गोटे आउटिंग अधा फैमिली मेंबर गाँ पड़े हाँ नाले जाइथु प्लानिंग करथान अधा फैमिली मेंबर पड़े गाँव को तो से लगे हमारा प्लानिंग सब कैंसल हो गला राइट श्रेया हाँ यम्मी जी खाओ स्टार्ट करो तुम खाओ ना मम्मी बढ़िया पूरा भोजी कर मजा लगे खाई भी देला ना ना खाइनी खाइबी ये पानी फानी धरिक पलि आस गाड़ी भी पलि आस आराम से ये बस कार हाँ से करानी गड़ी आसपर आराम से हाँ पतला रास्ता बाइक ना पलि आस जो घरटा अच्छी पूरा भूतिया कोठी भाई देखा राति आइले डर लगे पूरा शू शू साउंड हो कहीं पवन दौथब जो घर भितर इमेजिन कर निजक बसतु एका ये गोटे गछ उपरे गोटे धड़ा झुलुथब ये आंब गछरे गोटे झुलुथब धड़ा वाला एठी आ तू ठिया तू एठी एंड इमेजिन से घर भितर डरौनी माने इमेजिन कर पड़ो पड़ो चिकेन इमेजिन कलु के लगुव ये जगह राति रे एबे तो बढ़िया लगुच दिन रे बट राति रे खतरनाक ना राति रे कौन हुए शू शू इमेजिन करनु निजे एबे जदि शू शू होची राति रे काई होनु तब एबे शू शू होनी हाँ ସେଇଟା ରାତିରେ ବା ପତ୍ର ହଲୁଥିବ ଖଡ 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 ଆବାଜ ହଉଥିବ ଭୂତିଆ ଜାଗା ଏଇଟା ଗଛର ସେଫ୍ ମାନେ ଦେଖିକି ଲାଗୁଛି ସତରେ ଭୂତିଆ ଜାଗାଟା ଏଇଟା ଘର ଦ୍ୱାରା ଦେଖାଉନି ସେଇ ଲାଗି ସେଠି ହନୁମାନଙ୍କର ମୂର୍ତ୍ତି ଲଖା ହେଇଛି ଦେଖୁଛୁ ଫଟୋ ଲଗା ତାକୁ ମୂର୍ତ୍ତି କହନ୍ତି ଏପଟେ ଫଟୋ ବୁଝୁ ସତରେ ଭୂତିଆ ମଜା କରୁଛୁ ବଟ୍ ରାତିରେ ଡର ଲାଗେ ରାତିରେ କେହି ଆସନ୍ତିନି ଏଠି ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରେ ତ ଡର ହିଁ ଲାଗିବ ନା जंगल प्लेग्राउंड बेसी लगुच खेली पारिबो एडी आराम से बैडमिंटन क्रिकेट गछर खाली कॉर्क चिकन सुपर बेज ना खाइला बड़े को ब्लॉक तो खाइला वाले बना तू आम छोट थिलु मॉडर्न स्कूल पढ़ुलु सेपटे गोटे थिला आंब तोटा भाया लाइक दिस ओनली एमती था कि हम स्कूल तरफ पिकनिक हुए
आगुरी हम बेसी बात सब जाऊन ये पाखापाखि पिकनिक करूँ सांग मैंने टाइम मजा बहुत लगे। तो आम जो जगह को आसु जगहटा किसी एमती जस्ट खाली आपन को देखे दूची चलते जीवा टिके भितर को आ एक्सप्लोर करिया टिके। देखु जगह यहाँ कुआखाई नई सेपटे हूँ रंग बजार पटे कुआखाई नई पूरा नई पठा एमती किसी बहुत ही सुंदर वाला नई पठा आईटा है कुछ आंब तोटा और जंगल वाला जगह तो एमती किसी सानो मामू घर मन पड़ीगला। एंड दिस इज श्रिया। जीवा श्रिया हाँ चल तो आम के किसी जगह आसी आज चिकेन टी खाइलु ना केमती लगिला बहुत बढ़िया चलो। भाई जगंदर सॉरी यो श्रियंका तेरी बहन श्रियंका आज इतना चिकन खा जाएगी, आज इतना चिकन खा जाएगी किस तरह सच्ची ना हो कि भवंडर आएगा भवंडर। अरे वाह वाह श्रियंका मैडम इट्स सो वंडरफुल। तो एबे सइला हमर नदी पठा वाला पार्टी श्रियरा और मोर। तो एबे हमें करिबू रिटर्न और पहुँचबू घरे कहीं घरे कर अच्छी परफेक्ट वाला लंच। भोक जोर लगलानी कहीं समय होलानी 1:30 तो पहुँचवा खाइबा चलतु स्टे ट्यून। ये ब्लॉग जब भल लगी आपण मानू तो गिव इट ए थम्स अप सांग मान तो शेयर करेंगे आउ चैनल टी सब्सक्राइब करेंगे कहीं सब्सक्रिप्शन सब्सक्राइब करने को पैसा मागुनी मु इट्स फ्री। थैंक यू।